व्यूअर्स, अगर आप बहुत ही स्पेशल इवेंट में जा रहे हैं या आप किसी महज़ब मजलिस में शरीक हैं और आपको अचानक हिचकी आ जाए तो क्या करना चाहिए। हिचकी बेशक कुदरती अमल है, लेकिन फिर भी माशरे में बातहज़ीब तबका हिचकी को गैर अखलाकी अवामल से नाता जोड़ता नज़र आता है और अक्सर हिचकी आ जाने की सूरत में हर ख़ास व आम की ज़बान पर फ्री का तिब्बी मशवरा यही होता है कि पानी पी लिया जाए, हिचकी रुक जाएगी। और बाज़ कहते हैं हिचकी से मुराद ये है कि इसे मौत याद कर रही है वगैरह वगैरह। हिचकी को लेकर इस तरह की बहुत सी बातें मशहूर हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं। आज हम आपको माहिरीन की रिपोर्ट के मुताबिक इस हकीकत से आगाह करेंगे कि आखिर हिचकी क्यों आती है, इसके फ़ायदे और नुकसानात के अलावा ऐसे तरीके भी बताएंगे कि जिनसे हिचकी फ़ौरन रुक जाएगी और दौरान मजलिस आपको शर्मिंदगी नहीं उठानी पड़ेगी। तो मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा आप हमारे साथ अपडेट रहें। व्यूअर्स, सबसे पहले बात करते हैं कि हिचकी क्यों आती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक जब सांस लेते वक्त अचानक हवा अंदर दाखिल होकर सांस की नाली में एक गैर ज़रूरी सकड़ाव पैदा होता है जिसे ग्लोटीज़ कहते हैं, और जब हम सांस लेते हैं तो रास्ते में ये सकड़ाव हमारी सांस से टकरा जाता है, जिसके नतीजे में हिचकी की आवाज़ पैदा होती है। बहुत तेज़ी के साथ खाना खाना, खाना खाने के बाद ज़्यादा पानी पीना, बेवक्त खाना खाना या बेतहाशा खाना, जल्दी में खाना, चबा कर ना खाना, यही वो चंद अलामात हैं जिससे हिचकी अमल में आती है। अब बात करते हैं हिचकी को कैसे कंट्रोल करते हैं। माहिरीन के मुताबिक अगर एक गिलास पानी में 1 चम्मच चीनी डालकर घोल कर पी लिया जाए तो हिचकी का अमल रुक जाता है। बाज़ माहिरीन इस बात पर इत्तफाक करते हैं कि अगर लंबे लंबे सांस लिए जाएं तो हिचकी रुक जाएगी। बाज़ दफ़ा कानों के नीचे नरम हिस्से को मसलने से भी हिचकी का अमल मिनटों में रुक जाना देखा गया है। चंद दूसरी आसान टिप्स भी हैं जिनको दोहराकर हिचकी फ़ौरन ख़त्म की जा सकती है, जिनमें शॉपिंग बैग के अंदर कुछ देर सांस ली जाए। इस अमल से खून में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार बढ़ जाती है, जिससे पट्टे अपनी असल हालत में वापस आ जाते हैं और ग्लोटीज़ भी ख़त्म हो जाते हैं। इसके अलावा लीमू चाटने, शहद या सुरख मिर्च की चटनी से हिचकी चंद लम्हों में ख़त्म हो जाएगी। इन सारे अवामल से हटकर एक छोटी सी वर्जिश भी हिचकी रोकने में बहुत कारगर साबित होती है। अपने घुटनों को छाती तक ले आएं और घुटनों को दोनों हाथों से पकड़कर पीठ ज़मीन पर रखने से हिचकी गायब हो जाती है। व्यूअर्स, हिचकी एक गैर इरादी और बेज़रर फितरी अमल है। अगर हम कुछ ना भी करें तो भी हिचकी चंद मिनटों में खुद ब खुद ख़त्म हो ही जाती है। लिहाजा कोशिश करनी चाहिए कि अनजान लोगों की बातों में आकर हिचकी को ख़त्म करने के लिए किसी दुआ का सहारा लेने से गुरेज करना चाहिए। व्यूज़, हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ना पसंद हो तो डिसलाइक करें। अपनी कीमती आरा देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स में करें। वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलें और मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।